Good morning, student. Welcome again to the third lecture of the Chemistry Bridge course. Today we are studying about the different type of bonding except ionic and covalent bond. There is a different bonds are like van der Waal bond, dipole-dipole, attractive forces, London dispersion forces, and hydrogen bonding. So now we are going to start our lecture. Van der Waal forces. These kind of forces are the weak forces. They are relatively weak attractive forces that act on neutral atoms and the arise because of the electric polarization induced in each of the particles by the presence of other particles. यानी कि ये खुद जो है इन पे dipole moment create नहीं होता है, इस पे polarization. इस आपने last lectures में पढ़ा होगा polarization मतलब partial positive और negative charge कब produce होता है by the presence of other particles. ठीक है, तो types of van der Waal forces, dipole dipole forces, London dispersion forces and hydrogen bonds. Today we are studying about the dipole-dipole attractive forces. A dipole-dipole forces exists between the neutral polar molecules. Polar molecules attract one another when the partial positive charge on one molecule is near the partial negative charge on the other molecule. अभी क्या हो रहा है? The polar molecule must be the close proximity for the dipole-dipole forces to be significant. Dipole-dipole forces increases in the polarity of the molecule. A dipole-dipole forces exists between neutral polar molecules. Polar molecules क्या होते हैं? Polar molecules मतलब ये है कि उनमें क्या होता है? Partial, positive और negative charge आ जाते हैं. The polar molecules attract one another when the partial positive charge on one molecule is near the partial negative charge on the another molecule. अब ये partial positive ये partial negative charge आ गया, ये अपना एक polar molecule है और ये अपना एक polar molecule है. तो जब इन इस तरीके के molecules close proximity में होते हैं, close proximity मतलब nearer, lattice में nearer arrangement होता है जब उनका dense form में होते हैं, तो ये negative partial charge दूसरे atom के partial positive charge को attract करेगा, यानी यहाँ पे एक हल्का सा force of attraction होगा. इस तरीके के force of attraction को हम बोलते हैं dipole dipole attractive forces या dipole dipole bond. कहाँ मिलता है? जब आपके dense form में या close proximity में polarized molecules की concentration ज़्यादा होती है, तो एक polar molecule का positive pole दूसरे molecule के लिए negative pole को attract करता है. तो ये attraction force जो है इन दोनों के बीच में क्या कहलाता है? Dipole dipole attractive forces. और ये dipole dipole forces कब increase होता है? जितना ज़्यादा polar character होगा, भाई जितना positive strong होगा character उतना negatively strongly को attract करेगा. तो जितना ज़्यादा polarity molecule की strong होगी, dipole dipole force भी उतना ही strong होगा. Next is London dispersion forces. Significant only when molecules are close to each other. तभी possible हो पाता है जब molecules जो हैं close proximity में होते हैं. इन्हें professor Fritz London ने discover किया था, जिसकी वजह से इसका नाम जो है London dispersion forces रखा गया है. Due to the electron repulsion, a temporary dipole on one atom can induce the similar dipole on a neighboring atom. ठीक है, अब क्या हो रहा है? Uneven distribution है electrons का. अभी ये क्या है? यहाँ पे uneven distribution है. इस तरफ electrons हैं और इस तरफ electrons नहीं हैं. तो यहाँ अगर electron है जहाँ पे, वो कैसा हो जाएगा? Negative charge particle हो जाएगा. और यहाँ पे कैसा charge हो जाएगा? Partially positive charge हो जाएगा. तो जब ये जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा? Dipole. जब uneven distribution of electrons का होगा हीलियम एटम में, तो यहाँ क्या हो गया? ये हीलियम एटम इस पोल पे तो कैसे चार्ज करने लगा? नेगेटिव चार्ज और इस तरह पॉजिटिव चार्ज. तो ये दूसरे एटम के लिए भी इंड्यूस्ड, ये पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव यानी कि इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करेगा दूसरे एटम के हीलियम इलेक्ट्रॉन्स को. तो इंड्यूस किया गया है, मतलब
ये था नहीं, लेकिन अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से नेबरिंग एटम पे भी एक अलग अट्रैक्टिव फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो क्रिएट हो गया है. इसे हम बोलते हैं लंदन डिस्पर्सन फोर्सेस या इंड्यूस्ड डायपोल फोर्सेस. नेक्स्ट है हमारा हाइड्रोजन बॉन्ड. अब हाइड्रोजन बॉन्ड के बहुत सारे सिग्निफिकेंट हैं जो आप पढ़ते हुए आ रहे हैं यहाँ, फिर भी हम एक बार उनको समराइज कर लेते हैं. द हाइड्रोजन बॉन्ड कैन बी डिफाइंड एज द अट्रैक्टिव फोर्स विच बाइंड्स हाइड्रोजन एटम ऑफ वन मॉलिक्यूल विद द इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ऑफ अनदर मॉलिक्यूल. इसे समझने के लिए हम HF का एग्जाम्पल ले लेते हैं. तो जो हमारा ये HF है, ये HF मॉलिक्यूल में क्योंकि पोलर कंपाउंड है तो H पे क्योंकि पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है और F पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज है. ये पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है, ये पार्शियल नेगेटिव चार्ज है, यहाँ यानी कि क्या हो गया है, इसके पास डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन हो गई है. तो एक मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन एटम दूसरे मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम यानी इलेक्ट्रोनेगेटिव जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी यानी इलेक्ट्रॉन को खींचने की कैपेबिलिटी ज्यादा है उसको क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, यानी फ्लोरीन एटम को अट्रैक्ट कर रहा है. तो ये इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड बन रहा है, या आप कह सकते हैं ये आपका एच एफ मॉलिक्यूल है और इनके बीच में दूसरे ये दूसरा एच एफ मॉलिक्यूल है, ये तीसरा एच एफ मॉलिक्यूल है और ये चौथा एच एफ मॉलिक्यूल है. तो ये देखिए चौथा एच एफ मॉलिक्यूल का नेगेटिव एटम पार्शियली पॉजिटिव के साथ क्या करा रहा है, इलेक्ट्रोस्टेटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बन रहा है. इसे हम बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग. इट इज ए नेसेसरी कि ये जो अट्रैक्टिव फोर्स हो रहा है, अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा है वो हाइड्रोजन एटम, एक मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन एटम दूसरे मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ जो है क्या कर रहा है, वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बनाता है, हम उसे बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग. हाइड्रोजन बॉन्डिंग दो तरीके की होती है. इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग और इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग. देखिए दोनों में डिफरेंस क्या है, एक मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन एटम, ये आपका एक मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन एटम है और ये दूसरा मॉलिक्यूल है. एक मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन एटम जब दूसरे मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ वीक वंडरवॉल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के थ्रू जुड़ रहा है तो हम इसे बोलते हैं क्या, इंटरमोलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग. यानी दो डिफरेंट मॉलिक्यूल्स में मिल रहा है, आपका एक हाइड्रोजन जो है वो इस वाटर मॉलिक्यूल का है, दूसरा हाइड्रोजन जो है ऑक्सीजन जो है वो दूसरे वाटर मॉलिक्यूल का है. तो यहाँ पे जब बॉन्डिंग हो रही है हाइड्रोजन और इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के बीच में वो किस में हो रही है, डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स में जब होती है तो हम इस तरीके के बॉन्डिंग को, हाइड्रोजन बॉन्डिंग को बोलते हैं इंटरमोलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग. सेम प्रोसीजर यहाँ है, ये एक कंपाउंड है और ये दूसरा कंपाउंड है, ठीक है. तो यहाँ पे इस कंपाउंड का जो हाइड्रोजन एटम है वो दूसरे कंपाउंड के ऑक्सीजन एटम, ये पॉजिटिव चार्ज है पार्शियल और ये नेगेटिव चार्ज है, यहाँ बॉन्ड बना रहा है. इंट्रामोलिक्यूलर विद इन अ मॉलिक्यूल, यानी इंट्रामोलिक्यूल मतलब एक ही मॉलिक्यूल के बीच में जब क्या होता है बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग मिलती है, मतलब ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल यहाँ पे. तो देखिए ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल का अगर आप स्ट्रक्चर देखेंगे तो ये इस तरीके से होता है. और यहाँ पे ये N है, ये आपका कोऑर्डिनेट, ठीक है. तो ये इस तरीके से स्ट्रक्चर है. तो अभी क्या हो रहा है कि यहाँ पे क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑक्सीजन की ज्यादा है
और ये हाइड्रोजन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है, इस पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पे ये पॉजिटिव है, तो क्या होगा? ये इसी मॉलिक्यूल का OH में से हाइड्रोजन जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है यानी पॉजिटिव चार्ज है, और उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है यानी नेगेटिव चार्ज है, इन दोनों के बीच जब बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा है ये, तो इस तरीके की हम बॉन्डिंग को बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग, जब आपका बॉन्ड फॉर्मेशन यानी पोलराइजेशन जो हो रहा है या आपका जो OH का पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है एक ही मॉलिक्यूल के अंदर नेगेटिव चार्ज के साथ क्या कर रहा है, वीक वैन डेर वाल्स फोर्स के साथ जुड़ रहा है, इस तरीके की कंडीशन को हम बोलते हैं इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो ये आपका वैन डेर वाल्स फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन का चैप्टर, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल। सो ये इस तरीके से बनता है। नेक्स्ट आते हैं कोवेलेंट बॉन्ड। अभी आपको पहले लेक्चर में आप पढ़ ही चुके हैं कोवेलेंट बॉन्ड जो है वो सेम मॉलिक्यूल्स या ऐसे मॉलिक्यूल एटम के बीच में बनते हैं जिनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम होती है, वहां बनते हैं। ठीक है, ये जो कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्मेशन है इनको हम बैलेंस बैंड थ्योरी PBT या मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के साथ पढ़ सकते हैं, और ये हम नेक्स्ट लेक्चर में के बारे में थोरली स्टडी करेंगे। ठीक है, एक्सप्लेन व्हाई BeH2 मॉलिक्यूल्स हैज जीरो मोमेंट ऑल्दो द BeH बॉन्ड्स आर पोलर, व्हिच आउट ऑफ द NH3 एंड BF3 हैज अ हाई डायपोल मोमेंट एंड व्हाई, डिफाइन हाइड्रोजन बॉन्ड, इट इज अ वीकर और स्ट्रॉन्गर देन द वैन डेर वाल्स फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन। ये आपको स्टडी करना है और इनके बारे में आंसर दे। थैंक यू।